Hi students, today we will take forward our chapter number 1, Nature and Purpose of Business, with the topic Multiple Objectives of Business. Here you can see the objectives are the end towards which activities of business are directed. These are the goals established to guide the efforts of the company. As far as possible, a businessman must set up the specific objective. Objective should not be set up in general terms. For example, specific objective of the firm can be to increase the sale by 10% in 1 year time, whereas general objective can be increase in sale. अब मतलब समझे तो मतलब ये है कि बिज़नेस का कुछ ना कुछ ऑब्जेक्टिव तो है जिसके लिए अपन काम कर रहे हैं. अब वो ऑब्जेक्टिव जो है वो जनरल टर्म्स में कभी भी सेट मत करना. जनरल टर्म्स मतलब जैसे सेल्स बढ़ानी है तो सिर्फ ऐसा मत सोचना कि सेल्स बढ़ानी है और वो आपने टारगेट सेट कर लिया, हाँ बढ़ानी है. ठीक है, जनरल टारगेट सेट करोगे तो वो टारगेट क्या होगा, कुछ भी अचीव हो जाएगा आप, और आप कुछ भी मान लोगे कि हाँ हमने तो जनरली सेट किया था और हमने जनरली उसको अचीव कर लिया. लेकिन आपको अगर अपने बिज़नेस को सक्सेसफुल बनाना है तो सक्सेसफुल बनाने के लिए जो टारगेट है ना वो जनरल नहीं, वो स्पेसिफिक होना चाहिए. ठीक है, और टारगेट स्पेसिफिक होगा तो आपको काम करने में मज़ा आएगा और आपके गोल्स भी अच्छे से अचीव होंगे. तो अब थोड़ा आगे चलते हैं. Businessmen have multiple objectives. They cannot follow only one objective. All the objectives are important, but most important objective of every business is earning profit. देखो ऑब्जेक्टिव तो बहुत सारे हैं और आप ऐसा नहीं है कि आप सिंगल ऑब्जेक्टिव को आप फॉलो करके अपने गोल्स को अचीव कर लोगे. और मेरा ऐसा मानना है कि यार हर तरह का ऑब्जेक्टिव आपको फुलफ़िल करना चाहिए. तो अभी आपके सामने आपके कोर्स में यू हैव 3 कैटेगरीज. यू हैव मल्टीपल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बिजनेस. दीज आर इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स, सोशल ऑब्जेक्टिव्स और ह्यूमन ऑब्जेक्टिव्स. देखो नाम से क्लियर है. इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव का मतलब क्या होता है, इकोनॉमिक एक्टिविटी याद है, पैसा कमाने वाली. तो एक ऑब्जेक्टिव तो क्या है, आपको पैसा कमाना है. तो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव इज़ दैट ऑब्जेक्टिव इन विच यू आर अर्निंग मनी. सोशल ऑब्जेक्टिव मीन्स थोड़ी समाज सेवा भी करनी है. ठीक है, क्योंकि हम सोसाइटी का पार्ट है. वी आर द पार्ट ऑफ सोसाइटी. वी आर डूइंग बिजनेस in the society using the resources of the society such as electricity, land and many other resources. तो ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी पूरी करें. तो वो अपना सोशल ऑब्जेक्टिव होता है. और उसके बाद अगला है ह्यूमन और इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव. तो ह्यूमन और इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव मीन्स आपकी ऑर्गेनाइजेशन में जो लोग काम कर रहे हैं उनके प्रति भी आपका कुछ फ़र्ज़ बनता है. यू हैव टू लुक आफ्टर देम बिकॉज दे आर वर्किंग फॉर यू. बिकॉज ऑफ देम you are making profits. You are running your business because of your employees, your human resources. That's why you have a responsibility of fulfilling the human or individual objective. अब आगे देखते हैं. फर्दर we have to look after the economic, the social and the human objectives separately. Economic objectives. As a business is an economic activity, you know, so most important objective of the business are economic objective. Under economic objective, following objectives included survival, profit and growth. अब बहुत ध्यान से सुनना मेरी बात को. कोई भी बिज़नेस आप स्टार्ट करते हो तो सबसे पहले आपके मन में आता है कि मैं जितना पैसा लगा रहा हूँ उतना पैसा मैं कवर कर पाऊँ, मतलब मैं बिज़नेस को सर्वाइव करा पाऊँ मार्केट में. तो पहला पॉइंट है सर्वाइवल. नया बिज़नेस है, सर्वाइव करना ज़रूरी है. मतलब मानो 1 लाख रुपए लगाया, आपने बिज़नेस चालू किया तो आप इतना तो सोचते हो कि यार मैं कम से कम 1 लाख रुपया तो कवर कर ही लूँ अगर मैं बिज़नेस कर रहा हूँ तो वो होता है आपका सर्वाइवल का स्टेज. सेकेंड पॉइंट, प्रॉफिट. मोस्ट इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव ऑफ एवरी ऑर्गेनाइजेशन इज़ अर्निंग एडिक्वेट अमाउंट ऑफ प्रॉफिट. ठीक, प्रॉफिट इज़ एसेंशियल फॉर सर्वाइवल, ग्रोथ एंड एक्सपेंशन ऑफ बिजनेस. ठीक है, अब प्रॉफिट के स्टेज पे आप क्या सोचते हो, मैंने 1 लाख लगाया तो कम से कम मैं 1,50,000, 1,70,000 या 2 लाख रुपए कमाऊँ. मतलब जितना मैंने लगाया था, जितनी मेरी कॉस्ट थी उससे ज़्यादा मैं कमा पाऊँ, मेरा रेवेन्यू उससे ज़्यादा हो जाए. तो वो कौन सा स्टेज आ जाता है आपका, प्रॉफिट. ठीक है, ध्यान से सुनना. अब
देखो अभी मैं लिख रहा हूँ सर्वाइवल पे कॉस्ट, देखना कॉस्ट इज इक्वल्स टू रेवेन्यू, ये हो गया आपका सर्वाइवल का स्टेज। फिर आपका कॉस्ट, ये प्रॉफिट का स्टेज है, कॉस्ट इज़ लेस देन रेवेन्यू, मतलब आपकी कॉस्ट जितनी आपने लगाई थी उससे ज़्यादा आपका रेवेन्यू हो जाए। साइन देखो ग्रेटर देन किधर आ रहा है, रेवेन्यू की तरफ, ये हो गया आपका प्रॉफिट। और यहाँ पे तो क्या है, ग्रोथ में तो आपका छप्पड़ फाड़ के ग्रोथ हो रही है, ठीक है। अब सुनना ध्यान से, सर्वाइवल की स्टेज क्या बोलती है, जितना पैसा मैंने लगाया है उतना मेरा रेवेन्यू आ जाए, उतना मैं कमा लूँ, तो कॉस्ट इज़ इक्वल्स टू रेवेन्यू, ये आपकी सर्वाइवल की स्टेज है। प्रॉफिट की स्टेज कौन सी होती है, जहाँ पे आप सोचते हो जितनी मैंने कॉस्ट लगाई है वो कम रह जाए और उससे ज़्यादा मैं कमा पाऊँ, उससे ज़्यादा मैं रेवेन्यू अर्न कर पाऊँ। तो यहाँ पे देखो ग्रेटर देन का साइन रेवेन्यू की तरफ है। और ग्रोथ में तो ऐसा कुछ है नहीं मेजरमेंट, लेकिन ग्रोथ में क्या होता है, छप्पड़ फाड़ के आपके पास पैसा आता है, ठीक है। अब देखते हैं अंदर जाके ये तीनों क्या है। सर्वाइवल, द बेसिक पर्पस ऑफ एवरी ऑर्गेनाइजेशन इज टू सर्वाइव एंड एग्जिस्ट इन द कॉम्पिटिटिव मार्केट फॉर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, एंड इट इज़ पॉसिबल ओनली व्हेन इट इज़ एबल टू कवर इट्स कॉस्ट एंड अर्न प्रॉफिट। सबसे पहले तो इट इज़ एबल टू कवर इट्स कॉस्ट, कम से कम आप अपनी कॉस्ट को तो कवर कर पाओ, इतना तो रखो, ठीक है। फिर प्रॉफिट में क्या होता है, प्रॉफिट इज एसेंशियल फॉर सर्वाइवल, ग्रोथ एंड एक्सपेंशन ऑफ द बिजनेस। तो प्रॉफिट इज़ अ रिवॉर्ड गिवन टू बिजनेसमैन फॉर बेयरिंग रिस्क। देखो अगले आदमी ने कॉस्ट लगाई, पैसा लगाया, बिजनेस स्टार्ट किया तो रिस्क लिया था ना, तो अगर उसका रेवेन्यू ज़्यादा होगा कॉस्ट से तो मतलब वो प्रॉफिट कमा रहा है, और प्रॉफिट कमा रहा है तो मतलब उसको रिवॉर्ड मिल रहा है। किस चीज़ का रिवॉर्ड, जो उसने रिस्क लिया था पैसा लगाने का, उसका रिवॉर्ड, ठीक। अब ग्रोथ पे आते हैं। ग्रोथ क्या है, ग्रोथ, business organization must grow and expand their activities. The success of any organization is measured by growth rate, and growth is measured in the terms of sales, number of branches, number of product, number of employees. ध्यान से सुनना, जब आपने बिजनेस चालू किया था तो आप सर्वाइव करने की सोच रहे थे, फिर जैसे 1-2 साल आगे गए आप प्रॉफिट कमाने की सोचने लगे, फिर जब आपके बिज़नेस को 10 साल हो गए तो आप क्या सोचते हो, अब तो मुझे ग्रो करना चाहिए। तो ग्रो कैसे कैसे कर सकते हो, जैसे पहले आप 1 लाख की सेल कर रहे थे, अब आपकी सेल 10 लाख हो गई। पहले आपकी 2 ब्रांच थी या 1 ब्रांच थी या एक ही हेड ऑफिस था, अब आपने 10 से 15 ब्रांचेस खोल लिए, ये आपकी ग्रोथ है। नंबर ऑफ़ प्रोडक्ट, पहले आप एक ही प्रोडक्ट लेके आए थे, जैसे बाटा ओनली शूज़ लेके आया था, फिर शूज़ से आप किस पे आ गए, सॉक्स पे आ गए, सैंडल्स पे आ गए, चप्पल पे आ गए, तो नंबर ऑफ़ प्रोडक्ट्स बढ़ गए, ये भी आपकी ग्रोथ है। नंबर ऑफ़ एम्प्लॉयज़, जब आपने चालू किया था तो आपके पास सिर्फ 30 एम्प्लॉयज़ थे, लेकिन आज आपके पास 500 एम्प्लॉयज़ हैं, तो ये भी आपकी ग्रोथ को शो कर रहा है। अगले ऑब्जेक्टिव पे आते हैं। द नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव इज़ ह्यूमन और इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव। तो अपन ने जैसा बात किया था कि एम्प्लॉयज़ जो हैं वो आपके ह्यूमन बींग्स जो हैं वो आपके बिज़नेस में अटैच हैं और आपको ग्रो करने में आपकी हेल्प करते हैं, तो आपको उनकी तरफ भी आपकी जिम्मेदारी बनती है, ठीक है। बिज़नेस का एक ऑब्जेक्टिव उनके एम्प्लॉयज़ की तरफ भी है, उसको बोलते हैं ह्यूमन ऑब्जेक्टिव। ह्यूमन ऑब्जेक्टिव और इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव आर रिलेटेड टू एम्प्लॉयज़ ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। पहली लाइन में ही आपको दिखाई दे रहा होगा इसने क्या बोला है, एम्प्लॉयज़ ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड है, ठीक है। उसके बाद एम्प्लॉयज़ आर द वैल्यूएबल सोर्स हु कंट्रीब्यूट सिग्निफिकेंटली टू द सक्सेस ऑफ द बिजनेस। ठीक है, ये बात अपन ने करी है कि आपका बिजनेस सक्सेसफुल कब बनता है, जो आपके एम्प्लॉयज़ अच्छे से काम करते हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं और देखते हैं क्या बोलता है। टू गेट मैक्सिमम फ्रॉम एम्प्लॉयज़ टू कीप द एम्प्लॉयज़ मोटिवेटेड, बिजनेस मस्ट टेक केयर ऑफ देयर एम्प्लॉयज़। सीधी सी बात है, आप उनका ध्यान रखो, वो आपका ध्यान रखेंगे, ठीक है। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर अपने एम्प्लॉयज़ का ध्यान रखती है तो एम्प्लॉयज़ ऑर्गेनाइजेशन का अपने आप ध्यान रखेंगे और अपने आप से आपका प्रॉफिट वगैरह सब बढ़ता रहेगा। तो कॉमन इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव क्या है, मान लो मैं एक ऑर्गेनाइजेशन हूँ और मेरे यहाँ लोग काम कर रहे हैं, तो मैं क्या सोचूंगा उनके लिए, मैं किस तरह से उनको फ़ायदा दूंगा, वो आप सुनना। अब सिर्फ 5 पॉइंट है जो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं। पहला, प्रोवाइडिंग गुड वर्किंग कंडीशंस, उनको वर्किंग कंडीशंस अच्छी दूंगा, ठीक है। मतलब उनको वर्किंग कंडीशंस ऐसी दो कि वो अच्छे से कंफर्टेबल वर्क कर पाए, ताकि जो आउटपुट आए आपके ऑर्गेनाइजेशन का वो बेस्ट आए, ठीक है। तो गुड वर्किंग कंडीशंस होना बहुत ज़रूरी है। सेकंड, पेमेंट ऑफ कॉम्पिटिटिव एंड सेटिस्फैक्ट्री वेजेस और सैलरीज़, आपको सैलरीज़ भी अपने एम्प्लॉयज़ को कॉम्पिटिटिव देनी है। ऐसा नहीं है कि आप अपने एम्प्लॉयज़ का शोषण कर रहे हो। शोषण करना मतलब क्या, जैसे कोई आदमी है वो एक जगह पे काम कर रहा है और सेम काम दूसरी जगह उसका कोई फ्रेंड कर रहा है, तो उसको तो मिल रहे हैं 20,000 और इसको मिल रहे हैं 10,000, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। कॉम्पिटिटिव सैलरी का मतलब होता है मार्केट में उसके काम की जो वैल्यू है उस हिसाब से उसकी सैलरी उसको मिलनी चाहिए।
तो आप दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या है, ह्यूमन ऑब्जेक्टिव, पहला तो क्या, अच्छी कंडीशंस दो उनको काम करने की, वर्किंग कंडीशन अच्छी होनी चाहिए। दूसरा, कॉम्पिटिटिव सैलरी दो। तीसरा, पर्सनल ग्रोथ और डेवलपमेंट होना चाहिए एम्प्लॉयज़ का। कैसे, अपनी नॉलेज अपडेट कराएं उनको, कंप्यूटर कोर्स कराओ अपने एम्प्लॉयज़ को, और मतलब जो भी आपके काम से रिलेटेड ग्रोथ वो कर पाएँ उनको टाइम टू टाइम प्रोवाइड कराते जाओ। ये आपका थर्ड पॉइंट बोलता है। फोर्थ पॉइंट में पीर रिकग्निशन और रिस्पेक्ट बाय एनकरेजिंग द एम्प्लॉयज़। मतलब मान लो आपके किसी एम्प्लॉय ने बहुत अच्छा काम किया, तो आप क्या करो, उसके लिए तालियां बजवाओ, एक फंक्शन रखो, उसको फैसिलिटेट करो, वहाँ पे उसको बुला के मतलब थोड़ा उसको मोटिवेट करो, एनकरेज करो। एनकरेज कैसे करोगे, कुछ प्राइज़ वाइज दे के या कुछ भी किसी भी तरह से उसको रिकग्निशन दिला के, पहचान उसकी होनी चाहिए, ठीक है। तो 10 लोगों के सामने अप्रिशिएट करो, ये आपका फोर्थ पॉइंट है। और फिफ्थ पॉइंट, प्रोवाइडिंग स्पेशल बेनिफिट्स सच एज हाउसिंग फैसिलिटी, मेडिकल फैसिलिटी, फ्री एजुकेशन ऑफ चिल्ड्रन। मान लो कोई एम्प्लॉय मेरे यहाँ काम कर रहा है, तो मैं उसके बच्चे हैं और उसके बच्चे, दो बच्चे हैं, एक बच्चे की फ़ीस मैं भर रहा हूँ, तो इससे क्या होगा, इससे मेरा ह्यूमन ऑब्जेक्टिव मैं फुलफ़िल तो कर रहा हूँ। मेरा एम्प्लॉय भी मेरे बारे में सोचेगा कि यार अच्छा आदमी है, मेरे लिए इतना कर रहा है, तो मैं इसकी ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत मन लगा के काम करूँ। तो इस तरह के बेनिफिट आपको देने हैं। जैसे कोई एम्प्लॉई है, उसके रहने का खर्चा, जैसे हाउस रेंट मैं दे रहा हूँ मेरे एम्प्लॉय का, तो उससे क्या होगा, वो मोटिवेटेड रहेगा और अच्छे से काम करेगा। मैंने मेरा ह्यूमन ऑब्जेक्टिव या इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव भी पूरा किया, और सामने वाला भी क्या है, उसको सोचेगा कि हाँ यार मेरे लिए अच्छा काम किया, तो मैं भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए कुछ बढ़िया काम करता हूँ, ठीक है। ये है आपके ह्यूमन ऑब्जेक्टिव्स। अब सोशल ऑब्जेक्टिव में मैंने आपको बताया था, सोशल ऑब्जेक्टिव का क्या मतलब होता है। सोशल ऑब्जेक्टिव मीन्स एज वी आर द पार्ट ऑफ सोसाइटी, यूजिंग द रिसोर्सेज ऑफ सोसाइटी फॉर डूइंग आवर बिजनेस, वी आर अर्निंग money from the society by using the society's resources. It's our responsibility to fulfill or to give back something to the society. ओके, तो आप किस तरह से सोशल ऑब्जेक्टिव पूरे कर सकते हो, उसके पॉइंट्स आपको यहाँ पे दे रखे हैं। अभी आपको स्क्रीन पे 3 पॉइंट दिख रहे हैं, बहुत ध्यान से सुनना। सप्लाई ऑफ डिज़ायर्ड क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट, कस्टमर्स को जो भी चाहिए ना, जिस तरह का प्रोडक्ट चाहिए, जिस क्वालिटी का चाहिए, जिस प्राइस पे चाहिए, उस प्राइस पे आप अवेलेबल कराओ। तो इससे क्या होगा, कस्टमर्स का भला हो रहा है, कस्टमर आर ऑल्सो द पार्ट ऑफ सोसाइटी, ठीक है, सोसाइटी का भला हो रहा है। पहला पॉइंट बोलता है कस्टमर को प्रेफरेंस दो, सप्लाई करो डिज़ायर्ड क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट, ताकि वो अच्छे से कस्टमर सेटिस्फाइड हो पाए। कस्टमर सेटिस्फाइड होगा तो वो आपके पास बार बार आएगा, ठीक है। तो आपका पहला सोशल ऑब्जेक्टिव है डिज़ायर्ड क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट सप्लाई करना। दूसरा, अवॉइडेंस ऑफ अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस, किसी भी कस्टमर को लूटो मत, अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस मत करो। अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस, अब आप सोचोगे क्या होती है, तो मेरी बात ध्यान से सुनना। आपने एक मूवी देखी होगी नायक, जिसमें अनिल कपूर एक दिन का सीएम बनता है। उसमें वो क्या करता है, चिमक लगा के वो तोल रहा होता है, जब वो रेड मारता है उसके यहाँ, और उसको सस्पेंड कर देता है, उसकी दुकान का लाइसेंस कैंसिल कर देता है। और वो जो तेल नाप रहा होता है, वो इक्विपमेंट को उल्टा करके नापता है ताकि वो तेल कम नापे, नीचे चिमक लगा के तोल रहा होता है। तो ये सब क्या है, अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस। तो ऐसी ट्रेड प्रैक्टिसेस आपको नहीं करनी है, आपको अवॉइड करनी है। थर्ड पॉइंट, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, आपको सोसाइटी के लिए क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना है। अब वो आप कैसे करोगे, अपना बिजनेस एक्सपैंड करो। बिजनेस एक्सपैंड करोगे तो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव तो पूरा हो ही रहा है आपके लिए, ग्रोथ हो रही है, सर्वाइवल, प्रॉफिट, ग्रोथ। पढ़ा था वहाँ पे इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव के 3 पार्ट थे, अब मैंने पढ़ाया अभी। तो उसमें जो तीसरी चीज़ थी ग्रोथ, तो आप ग्रोथ कर ही रहे हो। तो आपकी ग्रोथ के साथ साथ आपको क्या करना है, एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट करना है, ठीक है। अलग अलग टाइप का कोई भी काम आप कर सकते हो, ब्रांचेस ज़्यादा खोल दो, प्रोडक्ट एक्सपैंड कर दो। उससे क्या होगा, आपका तो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव पूरा हो ही रहा है, साथ में यहाँ पे क्या होगा, एक फुलफ़िल होगा आपका एम्प्लॉयमेंट जनरेशन से आपका सोशल ऑब्जेक्टिव, ठीक है। ठीक है, अब सोशल ऑब्जेक्टिव में 3 पॉइंट तो अपन ने वहाँ देखे। अब चौथा और पांचवा पॉइंट आपको यहाँ पे मिल रहा है आपकी स्क्रीन पे, ध्यान से देखना। फिफ्थ पॉइंट पे पहले आते हैं अवॉइडेंस ऑफ पॉल्यूशन। आपकी फैक्ट्री की वजह से, आपकी इंडस्ट्री की वजह से सबसे ज़्यादा जो मेन प्रॉब्लम हो रही है ना, वो हो रही है पॉल्यूशन, ठीक है। आपका जो बचा हुआ वेस्ट है, इंडस्ट्रीज़ कहाँ फेंकती हैं, लेक्स के पास, रिवर्स के पास, जिससे वाटर पॉल्यूशन होता है। जो स्मोक आपकी फैक्ट्री से निकल रहा है प्रोडक्शन के बाद, उससे क्या होता है, एयर पॉल्यूशन होता है, ठीक है। कई बार आपके हैवी मशीन्स चलती होंगी, उसकी आवाज़ से क्या होता है, नॉइज़ पॉल्यूशन होता है। तो ये सारी चीज़ें आपकी वजह से हो रही हैं, आपकी ऑर्गेनाइजेशन की वजह से पॉल्यूशन फैल रहा है।
एयर पोल्यूशन, नॉइज़ पोल्यूशन, वाटर पोल्यूशन सब आप फैला रहे हो मान लो, तो आपकी ज़िम्मेदारी बनती है ना उसको साफ़ करना। कचरा आपने किया तो कचरे को साफ़ भी तो आप ही करोगे। इट्स योर मॉरल ड्यूटी, it's a moral duty of a businessman to come forward and help in solving these problems which are created by the business. कैसे? एयर पॉल्यूशन है, आपकी फैक्ट्री से स्मोक निकल रहा है, एयर पॉल्यूशन हो रहा है, तो कुछ मत करो, चिमनीज़ लगा दो। उससे क्या होगा, फ़िल्टर होकर निकलेगी पॉल्यूशन, जो धुआं निकलेगा वो फ़िल्टर होकर निकलेगा। उससे क्या होगा, चिमनी में गंदगी रह जाएगी, सिर्फ धुआं धुआं बाहर आएगा। तो ये एयर पॉल्यूशन बचाया आपने। उसके बाद आप इस तरह के ग्लासेस यूज़ करो आपके ऑर्गेनाइजेशन में जहाँ मशीनरीज चल रही हैं कि उसकी आवाज़ बाहर ना जाए, तो नॉइज़ पॉल्यूशन भी बचा लिया आपने। उसके बाद जब आप कचरे को डंप कर रहे हो तो पानी के आसपास मत करो, ऐसी जगह डंप करो जहाँ पे आसपास लोग ना हो, या फिर ऐसी जगह उसको जाके डंप करो जहाँ पे वो रिसाइकिल हो सके। तो उससे क्या होगा, आपने लैंड पॉल्यूशन भी बचाया। ठीक है। और आप क्या कर सकते हो, द बिजनेसमैन, आखिरी 3 लाइन पढ़ना, द बिजनेसमैन मस्ट अडॉप्ट environment friendly techniques of production and should drain the waste material in such a way that these do not pollute the environment। मतलब इस तरह से आप इस सारी चीज़ों को मैनेज करो कि आपकी वजह से पॉल्यूशन हो ही ना, और अगर पॉल्यूशन हो रहा है तो उस पॉल्यूशन को आप सॉल्व आउट करो। और वो सॉल्व आउट कैसे करोगे, मैंने एग्जांपल दिए, चिमनी लगा लेना, ठीक है, लेक्स के पास डंप मत करना, और ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाना अगर आपकी वजह से पॉल्यूशन हो रहा है तो, ठीक है। और कोशिश करना कि पॉल्यूशन हो ही ना, अवॉइडेंस ऑफ पॉल्यूशन, पॉइंट का ही नाम है अवॉइडेंस, ठीक है। उसके बाद 4th पॉइंट पे आता हूँ मैं, सोशल सर्विस और कम्युनिटी सर्विस। ये भी आपके बिज़नेस की जिम्मेदारी है। कैसे, आप द लार्ज बिजनेस हाउसेस अंडरटेक वेरियस प्रोजेक्ट्स ऑफ कम्युनिटी सर्विसेज। कम्युनिटी सर्विसेज मतलब समाज का भला करना। कैसे, एनजीओ के थ्रू, चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन चला के, हॉस्पिटल, फ्री हॉस्पिटल्स चला के, और ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बना के आप सोसाइटी की हेल्प कर रहे हो जिसमें जनता को फ्री में इलाज कराने के लिए हॉस्पिटल मिल रहा है, ठीक है, और स्कूल्स मिल रहे हैं गरीब बच्चों को। ऐसा कुछ काम आप कर रहे हो, एक कम्युनिटी सर्विस आप कर रहे हो, यू आर सर्विंग अ कम्युनिटी, ठीक है। तो अब क्या होगा, अगर आप सोशल सर्विस कर रहे हो, कम्युनिटी सर्विस कर रहे हो, मतलब चैरिटेबल डिस्पेंसरी खोल के, चैरिटेबल स्कूल्स ओपन करके, ये सारी चीज़ें अगर आप कर रहे हो, तो सोशल सर्विस अगर आप कर रहे हो या कम्युनिटी सर्विस आप कर रहे हो, तो उससे क्या होगा, आपके तो आपकी इमेज पे फ़र्क पड़ेगा। कैसे, दुनिया को दिखाई देगा, सोसाइटी को दिखाई देगा, गवर्नमेंट को भी दिखाई देगा कि आप अच्छे काम कर रहे हैं, चैरिटेबल हॉस्पिटल खोला है, स्कूल खोला है बच्चों के लिए जिसमें फ्री एजुकेशन है। तो उससे क्या होगा, आपकी पब्लिक इमेज अच्छी बनेगी ऑर्गेनाइजेशन की, और पब्लिक इमेज अच्छी बनती है तो उससे क्या होता है, आप गवर्नमेंट की नज़रों में अच्छे हो ना, तो आपका बिज़नेस बहुत स्मूथ चलेगा। तो ये आपका एक ऑब्जेक्टिव है जो आपको फुलफ़िल करना है, सोशल ऑब्जेक्टिव। एग्ज़ाम्पल, रतन टाटा। अभी कोविड सिचुएशन में रतन टाटा ने बहुत सारा डोनेट किया, बहुत सारा डोनेशन दिया, ठीक है, और वो एक फ़िक्स अमाउंट हर साल कुछ ना कुछ सोशल सर्विस वाले प्रोजेक्ट्स में लगाता ही है रतन टाटा। तो उससे क्या हो रहा है, टाटा की पब्लिक इमेज भी अच्छी है और गवर्नमेंट भी उसको प्रमोट करता है कई बार, ठीक है। ये है आपका सोशल ऑब्जेक्टिव। आप ध्यान से सुनना, आपको कुछ नहीं करना है, जितना अभी पढ़ाया उसको 2-3 बार रिवाइज़ करना, अच्छे से पढ़ना, और आपकी बुक पूनम गांधी ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हो, 2021 सेशन, और भंडारी के यहाँ भी मिल जाएगी, तो वहाँ से भी ले सकते हो, ठीक है। थैंक यू वेरी मच। आज का सेशन यहीं ओवर होता है।